अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ, देखिए, चाय, ब्लैक चाय, काली चाय। ये बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। इसमें मैंने अदरक डाल दिया है। ये सर्दी और खांसी में बहुत आराम देता है। ये थोड़ा सा मैंने चाय पत्ती डाला है, ज़्यादा चाय पत्ती नहीं डाला है। ज़्यादा चाय पत्ती डालने से कड़वापन आ जाता है। और ये मैंने अपने चाय के हिसाब से, मीठे के हिसाब से मैंने चीनी डाला है। 5 चम्मच चीनी है ये, और भर के पत्ते की चाय है। और इसमें मैंने तुलसी का पत्ता डाला हुआ है। और ये अगर बहुत ही ज़्यादा खांसी आती है ना, तो उसमें ये चाय बनाओ ना, बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है। इसमें मैंने काली मिर्च, 1 चम्मच काली मिर्च डाला है, और 8-10 लौंग है, और वो छोटी इलायची है, 3 छोटी इलायची है जो मैंने डाला है। ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार चाय है, ये बनता है। और सर्दी, कितना भी सर्दी हो, बच्चों की सर्दी हो, बड़ों के भी सर्दी हो, खांसी हो, सर्दी हो, अगर न ठीक हो रहे हो, तो ये चाय बना कर पी लो। बहुत ही ज़्यादा आराम आता है ये चाय पीने से, क्योंकि मैं यही इस्तेमाल करती हूँ मेरे बच्चों के उसमें, और मैं अपने खांसी सी आती है तो, और ठीक भी हो जाता है, आराम बहुत ज़्यादा मिलता है। और ये मैंने नमक डाला है अपने हिसाब से, अपने जायके के हिसाब से, इसमें मुनासिब आप नमक डाल सकते हैं। तो ये कोई ऐसी चाय की रेसिपी है कि जिससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है, बहुत ही ज़्यादा आराम मिलता है ये चाय पीने से, खांसी और सर्दी में। ये अल्तमस हैं, यहाँ बैट बॉल खेल रहे हैं, तो बेचारे बहुत शोर कर रहे हैं। तो चाय मेरा पकने लगा है। ये है जो काली मिर्च, और वो मैंने कूट के डाला हुआ है। ये बाद में मैं दिखा रही हूँ। देखिए कितना काली मिर्च है, इतना लौंग है, और छोटी इलायची 3 है जो मैंने कूटा था, कूट के चाय में जो मैंने डाला है। अब यहाँ मैं चना बना रही थी सुबह। ये सुबह 6 बजे का ब्लॉग है। सुबह 6 बजे मैं जब उठ जाती हूँ, तो बच्चों के लंच बॉक्स के लिए जो बना रही थी ना, तो मैंने सोचा आज यही मैं शेयर करती हूँ अपने सब्सक्राइबरों को। तो मैंने चना बनाया है आज, बच्चों को लंच बॉक्स में चना दिया है। आज सैटरडे है, तो ये मैंने नमक डाल दिया है इसमें। ये सोडा डाला है मैंने, सोडा है ये, खाने वाला सोडा है, जो खाने में हम इस्तेमाल करते हैं सोडा। और ये मैं प्याज और हरी मिर्च और टमाटर, 2 प्याज है, 2 टमाटर है छोटा छोटा। इस वक्त छोटा छोटा टमाटर आता है, और प्याज भी मेरे पास छोटा छोटा था, तो 2 छोटा प्याज और 2 टमाटर, और 5-6 मैंने हरी मिर्च डाला है इसमें। अब इसमें मैं डालूंगी कुटा हुआ लाल मिर्च। फिर उसके बाद मैं बंद कर देती हूँ गैस को, वो ढक्कन को मैं बंद कर देती हूँ। चाय मेरा उबल रहा है, पक रहा है, खूब अच्छे से इसका अर्क जो होता है ना, वो निकल आए। चाय में इसका अर्क जब निकल आए ना, तभी चाय बंद करना है। खूब अच्छे तरीके से, बढ़िया तरीके से इसको पकाना है। कुकर में मेरे चने में सीटी लग रही है, चना मेरा बन चुका है, हो गया चना, 6-7 सीटी इसमें लग गया है। थोड़ा सा पानी है इसमें, तो पानी मैं सुखा लूँगी इसको। देखिए गल गया है चना, बिल्कुल मज़े से गल गया है, इसमें कुछ भी है नहीं गलाने के लिए, लेकिन थोड़ा सा जो पानी है उसको मुझे सुखा देना है। और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये चना बना है, बहुत मस्त लगा चना खा के। सुबह सुबह चाय और चना, बिस्किट, अंडा,
उबाला हुआ है, तो सब चीज़ बहुत मज़ा आया खाकर। बच्चों को रोज़ रोज़ डेली पराठा सब्जी वगैरह देते हैं ना, तो आज सैटरडे था, मैगी और मैक्रोनी भी कभी कभी बना कर देते हैं, तो मैंने सोचा कि आज चना बना कर दे दें। तो ये काली चाय है जो मैं निकाल रही हूँ बच्चों के लिए। अब सर्दियाँ आ गई हैं ना, तो मैं ज़्यादातर काली ही चाय बनाऊँगी, लेकिन मेरी बेटी को ना काली चाय पसंद नहीं है। और ये फ़ायदे वाला चाय है। लड़के के थोड़ा सा खांसी आ रहा था, सर्दी भी हुई है। सुबह सुबह स्कूल जाते हैं ना, तो थोड़ा थोड़ा छोटे वाले बेटे का, जैन का, ऐसे उल्टी उल्टी जैसा महसूस हो रहा था। तो मैंने कहा उसको बढ़िया सा चाय बना के काली चाय पिला दें, ताकि उसका गला वाला साफ़ हो जाए खूब अच्छे से। तो इसीलिए मैंने बनाया है। मेरी तबीयत का अगर ख़राब हो, या जैद मेरा कुरान शरीफ पढ़ रहा है, सुबह उठ के ये कुरान शरीफ और नमाज भी पढ़ रहे थे। अल्तबस फेंकना नहीं। तो यहाँ मेरा बेटा नमाज पढ़ रहा है सुबह। बाकी सारे बच्चे सो रहे हैं, ये मेरे साथ ही उठ जाते हैं 6 बजे। तो ये कुरान पढ़ रहे थे, नमाज पढ़ लिया है इन्होंने, और मैं अपना किचन में काम कर रही थी। मैंने भी पढ़ लिया है। तो ये चना मैंने निकाल दिया है। अब बच्चों को देने के लिए मैं इसमें प्याज और टमाटर भी डालूँगी, बच्चों के लंच बॉक्स में देने के लिए। तो अगर मेरे चैनल पे नए देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और पुराने व्यूअर्स देख रहे हैं तो फुल वॉच कीजिए, और लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और ये मैंने धनिया का पत्ता डाल दिया है काट कर, और यहाँ मैं टमाटर डाल रही हूँ गार्निश करने के लिए, और ये मैंने प्याज डाला है। तो ये नींबू जो मैंने रखा था, वो नींबू मैं निचोड़ दे रही हूँ। नींबू को मैंने निचोड़ दिया है, इसमें बीज गिर गया है, तो बीज को मैं निकाल देती हूँ। नहीं तो बीज बच्चों के मुंह में जब आएगा ना, कड़वापन लगेगा, तो वो खाएंगे ही नहीं। तो इसलिए मैं बीज को निकाल देती हूँ। 5 रुपया। अब सब को चीज़ डालकर मैं इसमें मिक्स कर देती हूँ। नींबू डाल दिया मैंने, हरा धनिया डाल दिया है, टमाटर डाल दिया है, प्याज डाल दिया है, और सब चीज़ डाल दिया है मैंने। अब मैं इसको मिक्स कर देती हूँ गरम ही गरम, और सब सारे बच्चों के टिफ़िन में भी ये रख देती हूँ। है ना मज़ेदार चना, टेस्टी। हाँ, आपको अच्छा लगा था स्कूल में खा के? हाँ, बढ़िया लगा था स्कूल में, खाया था? मम्मी आप मेरे व्यूअर से बोलिए कि कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट लिखिए। बोलिए क्या? कमेंट कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब कीजिए। तो ये बच्चों के टिफ़िन में मैं लंच में बॉक्स में निकाल रही हूँ चना। इसको डब्बे में रखो ना। हाँ, आपके वाले में मैंने डब्बे में रखा है। और ये मैं जैद भाई और अलिशा पी और जैन का टिफ़िन है ये,
तो इन लोगों के टिफ़िन में मैं ऐसे ही रख देती हूँ। उन लोगों ने कहा कि अम्मी ऐसे ही डब्बे में मत रखिएगा, क्योंकि डब्बा छोटा सा है ना, तो छोटे डब्बे में उन लोगों का खाने भर का नहीं हुआ। ये देखो मैंने आपके डब्बे में, छोटे से डब्बे में रखा है। हाँ ये आपका टिफ़िन है, और वो अप्पी और भाई और जैन का टिफ़िन था। हाँ और ये मैं तैमूर के आज स्कूल में एक्टिविटी है, कोई फंक्शन है, तो इनको सिर्फ लंच बॉक्स और वाटर बॉटल ले जाना है, बैग नहीं ले जाना है। तो स्नैक और पार्ले जी मैंने दे दिया इनको, और चना भी दे दिया है। अम्मा मैं बैग लेके गया था। हाँ, बैग, सिर्फ बैग ले गए थे, बुक मैंने निकाल लिया था बैग में से। तो इनका बैग हो गया है। अब ये मैं चना खा रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और टेस्टी बना। बच्चे सारे स्कूल चले गए हमारे, अब मैं हूँ, तो मैंने जो अंडा उबाला है वो और चना मैं मज़े लेके खा रही हूँ, और जो चाय बनाया मैंने वो चाय पी रही थी। तो ये अल्तमस को भी मैं खिला रही हूँ साथ साथ में। और अल्तमस जर्दी नहीं खाते हैं, तो सफ़ेदी सिर्फ खाते हैं। और अल्लाह